दोस्तों नमस्कार। दोस्तों हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों हमारी रसोई में जो मसाले होते हैं वो केवल खाना बनाने के काम ही नहीं आते हैं, बल्कि कुछ बीमारियों को दूर करने के काम भी आते हैं। ऐसे ही हमारे बच्चों को खांसी थी, तो खांसी के लिए मैंने गूगल पर सर्च किया, तो उसमें एक नुस्खा मैंने आजमाया, उसको यूज किया, तो हमारे बच्चों की खांसी तुरंत ठीक हो गई। तो वो नुस्खा मैं आपको शेयर कर रहा हूँ आज। तो उसके लिए खांसी दूर करने के लिए आपको 10 पीस लौंग के चाहिए, और उसमें वो कंप्लीट होना चाहिए, फूल भी उसके साथ होना चाहिए। और उसके जस्ट डबल आपको काली मिर्च लेनी है, और थोड़ा अदरक बारीक टुकड़ों में काट कर रख लेना है। उसके बाद आपको लौंग और काली मिर्च को एक साथ मिलाकर उसको भून लेना है। गैस ऑन कर इसके लिए आपको गैस ऑन करके और उसको तवे को आपको गर्म होने देना है। गैस ऑन करके आपको तवा गर्म कर लेना है। ये नुस्खा आप 1-2 साल के बच्चों से लेकर और बड़े बुजुर्ग तक इसको आप दे सकते हैं। वो कैसे देना है वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो तवा गरम जैसे ही हो जाए तो आपको काली मिर्च और लौंग तवे पर डालकर भून लेनी है, अच्छे से भून लेनी है उनको। ये देखिए धुआं उठने लगा है। इसको ज़्यादा जलानी नहीं है, इसको पर काला कर ले उठने तक भूनना है। जब धुआं उठना लगे और लौंग और काली मिर्च काली होने लगे तो गैस को बंद कर देना है। और उसको अच्छे से भून लेना है, लौंग और काली मिर्च को। भूनने के बाद इनको निकाल लेना है किसी बर्तन में। और जो अदरक के आपने टुकड़े लिए हैं छोटे छोटे, उसको वापस गरम तवे पर रख कर गरम कर लेना है दोनों साइड से। जब तक ये अदरक गरम होता है तो इतना हम लौंग और काली मिर्च को पीस लेते हैं। इसको पीस कर अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं। अदरक को वापस पलट देना है। अब जो अदरक हमने गरम किया था उसको निकाल कर अच्छे से इसको पीस कर पेस्ट बना लेना है इसका।
और इसको अलग निकाल लेना है किसी बर्तन में। अब डोज के बारे में थोड़ा बता देते हैं कैसे आपको लेनी है। छोटे बच्चे को 1 से 2 साल के बच्चे को आपको 1 चुटकी आपको काली मिर्च और ये जो लौंग पिसे हुआ पेस्ट पिसी हुई है ये आपको लेनी है और उसमें थोड़ा आपको शहद डालना है और बच्चे को चटा देना है। 10 से 11 साल के बच्चे को आधा छोटी चम्मच आपको लौंग और काली मिर्च लेनी है और अदरक की 5 बूंद आपको डालनी है और शहद डालकर मिक्स करके ये बच्चे को चटा देना है। बड़े बुजुर्ग को आधी चम्मच और शहद मिक्स करके 10 बूंद इसमें अदरक का रस लेना है। ये आपको 1 से 2 बार लेने में ही खांसी में बहुत जल्दी आराम लग जाता है। केवल 2 बार देने से ही हमारे बच्चों की जो खांसी है वो ठीक हो गई थी। दोस्तों, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले और मैं आपके ऐसे ही आपके लिए नई वीडियो ऐसे ही लाता रहूं। तो आप लोगों का प्यार मुझे चाहिए, तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।